अगर टाइम पहुँचेगा साढ़े 10 का ट्रेन पहुँचेगी तो 11 बजे यानी कि 30 मिनट पहले चले जाएगी। हमेशा ट्रेन है अभी दिल्ली के गेट नंबर 3 पे खुलती है। बच्चे स्टेशन है हमारे घर देख लो इस तरह काम करने वाले बंदे बैठे थे। दूसरे पुल वगैरह जा रहे हैं। 3 नंबर स्टेशन निकल गए 35 मिनट ट्रेन।